पुनर्लब लौटना कैसा, मोहब्बत खान वादे के हरम में गड़ गई अब तो। मेरे हर ख्वाब पे मट्टी की चादर चढ़ गई अब तो। मेरे श्वे मेरे गमजे अदाएं मर गई अब तो। दुआएं मर गई अब तो, वफाएं मर गई अब तो। पुनर्लब लौटना कैसा, पुनल सहरा गवाही है। ये सांसों की तनावों पर तना खैमा गवाही है। हथेली की दराड़ों पर छपे आंसू गवाही है। खनकती रेत में उलझे अटे गेसू गवाही है कि मैंने इंतहा तक इंतहा से तुमको मांगा है। शहर भंभोर के खस्ता महलों के फकीरों से, सड़क पर बिछ गए हरदम दुआ करते गरीबों से, यतीमों से, ज़ईफों से, दिलों के बादशाहों से। नियाज़ों में, दुआओं में, सदाओं में पुकारा है। अमावस रात में उठकर खलाओं में पुकारा है। पुनल तुम क्यों नहीं आए। पुरानी खानकाहों में, शहर के आस्तानों पर, मज़ारों मंदिरों में, मस्जिदों में देख लो जाकर। कहीं तावीज़ लटके हैं, कहीं धागे बंधे, कहीं दीवार पर कुछ खून के छींटे पड़े होंगे। पुनल मंजर दुहाई है, ये सब इसकी गवाही है कि मैंने बेनिशानी तक निशा से तुमको मांगा है। तुम्हारे केच के रास्ते पे मैं हर शाम रुकती थी, हर एक राहरू के पैरों को पकड़कर इल्तिजा करती कि मेरा खान लौटा दो, मेरा ईमान लौटा दो। कोई हंसता, कोई रोता, कोई सिक्का बढ़ा देता, कोई तुम्हारे रास्ते की मुसाफत का पता देता। वो सारे लोग झूठे थे, सभी पैमान कच्चे थे। पुनल तुम मेघ सच्चे थे, पुनल तुम क्यों नहीं आए। पुनल भंभोर की गलियां, वो कच्ची ईंट की नलियां, जिन्होंने खाद माओं का कभी चेहरा नहीं देखा, उन्होंने एक शहजादी का नौहा सुन लिया। आखिर धड़क जाती हैं वो ऐसे अमावस रात में जैसे किसी ख्वाबों में लिपटी माँ का बच्चा जाग जाता है। वो सरगोशी में कहती हैं कि देखो, भूख से ऊंचा भी कोई रोग है दिल का। सुना करते थे कि ये काम है बस पीरे कामिल का कि वो उल्फत को मट्टी से बड़ा एजाज कर डाले। ये किस गंदी ने अफशां जिंदगी के राज कर डाले। पुनल मैं गंदी मंदी हो गई, मैं यार की बंदी, सो मेरी जात से पाकीजगी का खोजना कैसा। पुनल अब लौटना कैसा। पुनल आवाज मत देना, मैं अब आवाज की दुनिया से आगे की कहानी हूँ। मैं उन शहरों की रानी हूँ जहाँ मैं सोच के बिस्तर पे जुल्फें खोल सकती हूँ, जहाँ मैं बेकरार राजों की गिरहें खोल सकती हूँ, जहाँ पर वक्त साकित है निगाहे यार की सूरत, जहाँ पर आशिकों के जिस्म से अनवार की सूरत मोहब्बत फूट कर एक बेकरार आले में रखसा है। मगर आवाज मत देना कि हर आवाज सदमा है। पुनल आवाज मत देना। पुनल तुम आदमी निकले, किसी हवा की सूनी कोख से दूजा जन्म लेकर भी तुम एक आदमी निकले। मैं आदम जाम जादी थी, मैं शहरे आरजू की हसरते नाकाम जादी थी, मगर फिर भी पुनल तुमसे, तुम्हारे दीदाए गुम से, मेरी चाहत ने जिस अंदाज से नजरे करम मांगा, बताओ इस तरह इतनी रियाजत कौन करता है। बताओ खाक से इतनी मोहब्बत कौन करता है। तुम्हारे हर तरफ मैं थी, मेरी आवाज रक्सा थी, मेरी ये जात रक्सा थी कि जैसे फिर तवाफे जिंदगी को जिंदगी, कि जैसे घूम कर हर चाक पे कूजागरी निकले। मगर तुम आदमी निकले। पुनल
तो मादमी निकले। पुनल वापस चले जाओ, कहां इस्लाम मका नगरी में मातम करने आए हो। पुनल ये रेत के जर्रे, ये ख्वाहिश के फरिश्ते हैं, जो अनदेखे परों के जौम में टीलों के सीने से उड़ाने चाहते हैं पार नीले आसमानों के। इन्हें क्या इल्म के वो पार तेरे केच के जैसा। ये ऊँटों की कतारें मेरे अश्कों की कतारें, जो मेरे गाल के सहरा के टीलों से गुजरती हैं तो मेरे दहन के सूखे कुएं तक रींग जाती हैं। इन्हें क्या इल्म सूखा कुआं भंभोर के जैसा। तुम्हें ये रेत के टीले, ये अहराम हकीकत है, न जाने कितने अहरामों तले कब्रे मोहब्बत है। कहां इस्लाम मका नगरी में मातम करने आए हो, तुम्हारे अश्क और नोहे यहां कुछ कर नहीं सकते। उन्हें कहना जो कहते थे फसाने मर नहीं सकते, उन्हें कहना कि वो सस्सी जो आदम जाम जादी थी, जिसे दिल ने सदा दी थी, जो अश्कों की मना दी थी, वो सस्सी हिजर की रस्सी से लटकी मर गई कब से। तलाकें लेके परदेसी सुहागन घर गई कब से। कोई नहीं रहता सिवाय रेगे बिस्मिल के। पुनल वापस चले जाओ, यहाँ अंधी हवाएं ठोकरें खाती हैं टीलों से, पता देती हैं जाने कौन से बेनाम कातिल का। यहाँ कोई नहीं रहता, पुनल वापस चले जाओ, पुनल वापस चले जाओ।